नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके समक्ष एक कविता लेकर प्रस्तुत हूँ। कविता मैंने माँ के ऊपर लिखी है। ये कविता लिखने की प्रेरणा मुझे मदर्स डे से मिली। पिछले दिनों मदर्स डे था और सुबह जब मैं उठी तो देखा कि पूरा फेसबुक और व्हाट्सएप माँ के सम्मान से भरा पड़ा है। मुझे इस एक दिनी प्रेम पर हंसी भी आई और तरस भी आया, क्योंकि हमारा समाज, हमारी संस्कृति इस एक दिनी प्रेम में विश्वास नहीं रखती। माँ एक दिन याद करने की चीज नहीं है, हमें तो उसका रोज सम्मान करना चाहिए। और इसी बीच मुझे जी टीवी में एक वृद्धाश्रम का डॉक्यूमेंट्री भी देखने को मिला, जिसमें मैंने देखा कि कैसे माएँ जो हैं अपने बच्चों से अलग वृद्धाश्रम में रह रही हैं, बच्चे उनको पूछते नहीं हैं, मिलने नहीं आते हैं, कैसे वो रो रो कर के अपना दुखड़ा सुना रही हैं। उन्हीं सब चीज़ों को देखने के बाद मेरे अंतस में ये कविता फूटी और जो शब्दों का रूप लेकर आपके समक्ष उपस्थित है। तो कविता का शीर्षक भी है मेरा माँ। जय हो जननी नमन उस पुनित माँ को, जय हो जननी नमन उस पुनित माँ को, जिससे घर आबाद हुआ, नमन उस मातृशक्ति को। जननी कैसी भी हो, कहीं भी हो, मस्तक मेरा नत होगा, उसके चरणों में ही चारों धामों का मूल होगा। पर माँ आज चित्कार रही, माँ की स्थिति आज बिल्कुल अलग हो गई है। माँ बहुत दुखी है, पर माँ आज चित्कार रही, सूनी राहें निहार रही, वृद्धाश्रम में बैठे बैठे गैरों में अपनों को पुचकार रही। मातृ दिवस का दिन था, सम्मान माँ का हो रहा था, गुलदस्तों और उपहारों से माँ का दिल बहल रहा था। बच्चे नहीं आए हैं मिलने, कुछ उपहार भेज दिया है, किसी ने गुलदस्ता भेज दिया है और अपने कर्तव्य की इतिश्री समझ ली है। माँ तो श्रेष्ठ होती है, बच्चों में भेद न जानी थी। माँ बच्चों में भेद नहीं कभी की है, तीन तीन चार चार बच्चे हुए, सबको एक समान जाना है उसने। माँ तो श्रेष्ठ होती है, बच्चों में भेद न जानी थी, दया धर्म की वो पुजारन बच्चों पर जावारी थी। जब पालना बनी थी बाहें उसकी, बच्चा जब छोटा होता है तो माँ की बाहें ही उसकी पालना होती हैं। जब पालना बनी थी बाहें उसकी, गोद में दुनिया सारी थी, नमन शत उस माँ को जिसने अपना सुख चैन त्यागी थी। वो बच्चे के लिए अपना सुख चैन त्यागती है, कई रातों की नींद हराम करती है, तब एक बच्चा पल बढ़कर इस दुनिया में बड़ा होता है। इच्छाएं जिसने हवन कुंड में अपनी दे डाली थी, अपनी कई इच्छाओं को, बच्चों की इच्छाओं को पूरा करने के लिए उसने अपनी कई इच्छाओं को कुर्बान किया था। इच्छाएं जिसने हवन कुंड में अपनी दे डाली थी, हाँ हाँ, ये वही माँ है जिसने लालों पर सब न्योछावर कर डाली थी। माँ मुग्ध हो वात्सल्य भाव से वारी वारी जाती थी, बच्चों को देखकर वो भाव विभोर हो जाती है, बहुत खुश होती है, कभी बालों पर हाथ फेरती, कभी पीठ सहलाती थी, कहती पुत्र उठ, पुष्टि कर भोजन न तू खाएगा। यदि बच्चा कभी भूखा सो जाता है तो माँ उसे उठाकर खिलाती है, कहती है पुत्र उठ, पुष्टि कर भोजन न तू खाएगा, इस जग के भीषण कष्ट को कैसे सह पाएगा। मत सोच तू मेरे बारे में, बच्चा माँ से पूछता है कि माँ तुमने खाना खाया, तो कहती है मत सोच तू मेरे बारे में, मैं तो इतना ही खाती हूँ, तुझे खाता देखकर मैं अपना पेट भर पाती हूँ। माँ का धर्म तो त्याग है, माँ कहती है कि माँ का धर्म ही है त्याग करना, बच्चों के लिए त्याग करना उसका धर्म है, तो क्या बालक भी त्यागी हो, दिन तेरे हैं खेलने के तो क्यों तुम वैरागी हो। हरी प्रेम से बढ़कर माँ ने बच्चों को पाला था, माँ ईश्वर से भी ज्यादा बच्चों को प्यार की थी, दुलार दी थी। छोड़ चले उस माँ को जब उस पर वाम विधाता था,
उसी माँ को वही बच्चे जिस माँ ने ईश्वर से ही बढ़कर बच्चों को माना था उस समय छोड़ देते हैं जब वो बूढ़ी हो जाती है, लाचार हो जाती है। रानी थी पति की अपनी, पूतों पर बोझ बनी थी आज। जब उसके पति थे, पति का राज था, पति का माऊ था, उसमें रानी की तरह रहती थी, पर आज अपने बच्चों पर बोझ बन गई है। रानी थी पति की अपनी, पूतों पर बोझ बनी थी आज। विवश हो घर छोड़ चली, वृद्धाश्रम में आई थी मात। हाय कपूतों, तुम्हें लाज ना आई, वृद्धा माँ अनाथ हो गई। पुत्रवती होकर भी क्यों निपुती हो गई, धिक्कार है तेरे होने पर, संतान कहलाने पर। आज है जहां माँ उदास, कल तुम होगे वहां पर। ये मत भूलो, ये भूल तुम क्यों जाते हो, समय चक्र है महान, समय का पहिया तो भाई गोल घूमता है। आज माँ है, कल वहां तुम होगे, इसी बात को मैंने यहाँ कहा है। धिक्कार है तेरे होने पर, संतान कहलाने पर। आज है जहां माँ उदास, कल तुम होगे वहां पर। ये भूल तुम क्यों जाते हो, समय चक्र है महान, गोल घूमती धरा सी वैसे घूमता है जहान। पर दोष न इसमें तेरा है, पर दोष न इसमें तेरा है, ये संसार का मेला है। चल देर नहीं हुई, अभी भी देर नहीं हुई है, चल देर नहीं हुई, माँ को अब घर लेकर आ। अब बिछड़े सब मिल जाएंगे, मिलकर मोद मनाएंगे, मस्तक गोद में रखकर माँ के आनंद से भर जाएंगे, आनंद से भर जाएंगे। तो दोस्तों, मेरी ये कविता आपको कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मुझे इंतज़ार रहेगा। धन्यवाद।